हाय गाइस वेलकम बैक टू न्यू ब्लॉग मु सुशांत वेलकम करछु मोर आउ एक फ्रेश न्यू ब्लॉग को सांग माने आज होची बुधवार माने आज टिके भाबिली काहे आज टिके बारीपदा मयूरभंज स्टाइल ले गोटे कोन करिया पे सेति पाई आमे स्टार्ट कर देछु कोन ना बारीपदा फेमस मुढ़ी मांस पूरा रखी रेडी कर देछि वर्तमान देखौछि रोसे बास सजाइछि आउ बर्तमान देखिए टे बारीपदा मुढ़ी मांस खाया फेमस पूरा समस्त कहते बारीपदा मुढ़ी मांस पूरा खाइले पूरा पाठ छाड़ोनी ये फी पूरा अलग प्रकार कहते से आज घरे ट्राए कर मो स्टाइल बारीपदा मुढ़ी मांस माने कर खायापी जमी हो देखिया भल लगुच कौन लगुच चलो आगे देखी दो जिन गुरा रेडी करिया रेडी कलापर चैलेंजटा करिया चलो फास्ट आगे देखी दूसरी आमर रहीगला मुढ़ी ता सहित ये होगला मांस चिकेन ता सहित ये टमाटो ये माने मिसाइवाई आधे तेल पकई था तेल पकई चलो फास्ट आगे रेडी करिया मुढ़ी रेडी माने मुझे एकुटिया खाई माने जी दरकार मुढ़ी से खाई पारि ना अधिक हो देखिया ये रहा मुढ़ी ये टमाटो पियाज फियाज पकई धनिया पत्र गार्निशिंग करी एते धनिया पत्र तो पड़ता आगे पकईदा एके पकईया रेडी करिया चलो फास्ट पकईदा कौन पियाज को आगे पकईदा ये पियाज ये सब तो पड़ो ता देहरे माने मु बारीपदार जिते खाई सी कौन एति पकाती टमाटा केवल एक्सट्रा से पियाज धनिया पत्र फनिया पत्र पकाती तादेहरे से पियाज धनिया पत्र ये फिर पकाते तादेहरे गोटे भुजिया भुजिया गोटे कौन पकाती तार करती मुझे टमाटा आड कर काकुड़ी फाकुड़ी आड कर भाविले अधिक होपर ये ढालिया तेल पकई था तरकारी जी तेल अच्छी तो भाई मुंड खराब झोल को पकई गोलिया बर्तमान बारीपदा मुढ़ी मांस रेडी आगे बर्तमान ये होगला बेड़ेदे तापर चलो खाइबा स्टार्ट करिया देखा मस्त चिकेन को ये चलो चलो एबे रेडी करदे बारीपदार मुढ़ी मांस आ बारीपदार पे जो देखुच वीडियो कमेंट कार कार पसंद कमेंट कह चलो स्टार्ट करदे वीडियो हाँ जो मैंने सब्सक्राइब करना जल्दी जल्दी सब्सक्राइब कर दिखाँ आम चैनल को आगू नि चलो स्टार्ट करदा फास्ट बाइटा नहीं दिया आम स्टाइल राडे स्टडी गो मत देख मजाक बारीपदा वाला जानते खाया ठीक है मैंने मो रे भाई ये धनिया पत्र पड़ी पियाज टमाटर जो भुजिया भुजिया टे कौन मिक्सर फिक्सर पड़ा मिक्सर भुजिया से बुंदी डबल टेस्ट चिकेन ओ भाई एक नंबर है खाइबा मुझे होटेल होटेल खाई आ घरे खाया मजा अलग धनिया पत्र बासना पूरा चलो रेडी
ଆଉ ଯଦି ମଟନ କଷାଟା ହେଇଥିଲା ଯେଉଁ ମଟନ ଝୋଳଟା ଜମିଦାର ଚିକେନ ତଥାପି ବଢ଼ିଆ ହେଇଛି। ଚିକେନଟା ରଖିକି ଖାଇବା ଗୋଟେ ବାଇଟ୍ ନେବା। ଏକ ନମ୍ବର ଏକ ନମ୍ବର। हनुमान गिरो के साथ दवा जो पियाजटा कहला ସେଇଟା ପୁରା ଫଳ ପଲଟେଇଦେଲା ଆଉ। ଜଲଦିକା आज तो राग नहीं पुआ हिका देलानी सब देसी चिकेन ही ना भाई ये खाद्य को जी इन्वेशन कर इन्वेस्ट कर बन फास्ट मानिया पड़ो गोटे डेलीशियस खाए भाई पाठू छाड़ुनि आहरी खाया इच्छा हो मुढ़ी सांग मांस कमिशन झोल राग लग झोल टे ओ
ଓହୋ ଆଉ ଦିନ ମଷ୍ଟ ଟ୍ରାଏ କରିବା ମୁଢ଼ି ମାଂସ ତା ସହିତ ମଟନ। ପୁରା ଆମ ଏଇ ଗାଁରୁ ମଟନ ଆଣିକି ତାକୁ କଷିକି ଭଲ ମୁଢ଼ି ମାଂସ ସାଙ୍ଗରେ ମଟନ ଦେଖିବା। ଚିକେନ ତ ଟ୍ରାଏ କରିଦେଲ, ମଟନଟା ଟ୍ରାଏ କରିବା। ଏଟା ତ ପୁରା ବୋବା ଲାଗୁଛି, ଏଟା ଟିକେ କେମିତି ଲାଗୁଛି ଆଉ। ସେଟା ତ ଆହୁରି ଉପରେ ବଢ଼ିଆ ଲାଗିବ। ଆଜି ଝୋଳ ବହୁତ ହେଇଥିଲା, କହିଲି ମୁଢ଼ିରେ ଝୋଳ ଟିକେ ଅଧିକ କରିଦେବା ଭଲ। ସେଥିରେ ମିଡ଼ିୟମ୍ ପୁରା ବହଳିଆ ଝୋଳ ଟିକେ କରିବା, ଖାଇବା। ଏକ ନମ୍ବର ଖାଇବା ପୁରା ଓପିରେ ଭାଇ, ମାନିବାକୁ ପଡ଼ିବ। ସେ ଖାଦ୍ୟ ଏମିତି ଖାଉଥିବ, ଯିଏ ତିଆରି କରିଥିବ ଯିଏ ଖାଉଥିବ, ଲାଳ ଗଡ଼ିବ ଦେଖୁ ଦେଖୁ। ଚାଲ ଆଜିର ଭିଡ଼ିଓ ଥିଲା କିଛି ଏମିତି। ଭଲ ଲାଗିଥିଲା ଲାଇକ୍ ସେୟାର ସବସ୍କ୍ରାଇବ୍ କରିବାକୁ ଜମା ଭୁଲିବନି। ପ୍ଲିଜ୍ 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 ସବସ୍କ୍ରାଇବ୍ କରିଦିଅନ୍ତୁ। ଆରେ ସବସ୍କ୍ରାଇବ୍ କରିଦେଲେ ସିନା ଏମିତି ଆହୁରି ବଢ଼ିଆ ବଢ଼ିଆ ଦେଖିବ। ଆଗକୁ ଆସିବ ମୁଢ଼ି ମାଂସ, ମଟନ୍, ଆଜି ଚିକେନ୍ ହେଲା, ଆହୁରି ମସ୍ତ ରେସିପି ନେଇକି ଆସିବି ଆପଣମାନଙ୍କ ପାଇଁ। ରହିଲି, ଟିଲ୍ ଦେନ୍ ଟେକ୍ କେୟାର, ଟାଟା ବାଏ ବାଏ, ଜୟ ଜଗନ୍ନାଥ। ଆରେ ପଳେଇଲ କି ସତ କଥା। ଆଜିର ମୋ ଷ୍ଟାଇଲରେ ଯେଉଁ ମୁଢ଼ି ମାଂସ ଚିକେନ୍ କେମିତି ଲାଗିଛି କମେଣ୍ଟ ମଧ୍ୟ ନିହାତି କହିବେ। ଆଉ ଭଲ ଲାଗିଥିଲେ ଆପଣ ବି କରିକି ଟିକେ ଖାଇବେ, ଖାଇବେ ନା? ଖାଇବେ, ତା ସହିତ ମୋ ଚ୍ୟାନେଲକୁ ସବସ୍କ୍ରାଇବ୍ କରିବେ। ରହିଲି, ଯାଉଛି।